1000 रुपए का माइक लिया था, पर मेरी आवाज़ तो सही से रिकॉर्ड नहीं करता। और बाहर कुत्ता भौंकता है या बस चलती है तो उसकी आवाज़ सही से रिकॉर्ड करता है। अगर आपकी भी यही प्रॉब्लम है तो सिंपल सोल्यूशन है, आपको गूगल पर ये वेबसाइट को सर्च करना है। आने के बाद यहाँ नीचे अपलोड का ऑप्शन में आपको अपलोड कर देना अपना वीडियो। करने के बाद कुछ ही मिनट में मैजिक होकर आपका ऑडियो एकदम क्लीन और सारी बैकग्राउंड नॉइस को भी क्लियर करके आपको दे देगा। सब हो जाने के बाद नीचे राइट में डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा, डाउनलोड कर लेना। और एक और बात, ये माइक की भी जरूरत नहीं है, आप अपने मोबाइल से रिकॉर्ड करके भी बहुत बेस्ट क्वालिटी ले सकते हो। शेयर करो अपने दोस्तों को ऐसे और ट्रिक्स एंड टिप्स जानने के लिए। सब्सक्राइब कर देना।